ये देखिए है इसका, ये खाना खा रहे हैं। क्या ये सूअर का मीट है, पता नहीं किसका मीट है। बहुत अजीब तरीके से खा रहे गाइस। अगर इस अंदर खावे की क्या डांस का तो खावे की सर कोई, अगर ऐसा खाना आपको मिल जाए तो। नहीं भाई, ये तो इनकी सभ्यता है, अपनी सभ्यता अलग, थोड़ी अलग है। हम अच्छे से पका के चीज़ों को खाते हैं और वही चीज़ खाते हैं जो खानी चाहिए। बाकी ऐसी चीज़ें से थोड़ा दूर रहे तो बेहतर है। ये खा क्या रहे, ओजरी बोजरी खा रहे, क्या खा रहे हैं? ये किसी सूअर के जानवर की चर्बी है, उसकी खाल खा रहे शायद, ये ऐसा लग रहा है मुझे। अरे बहुत खतरनाक है गाइस। कच्चा खा रहे हैं इनका।